दोस्तों ये लड़की बैठकर कैंडी निकालकर खाने ही वाली होती है, लेकिन तभी कैंडी उसके हाथ से फिसलकर नीचे गिर जाती है और अचानक एक लड़का वहां से गुजरता है और जैसे ही वह कदम बढ़ाता है कैंडी उसके पैर में चिपक जाती है। लड़की तुरंत लड़के को रोक लेती है और गुस्से में कैंडी दिखाती है। ये देखकर लड़का हैरान रह जाता है। तभी लड़का जल्दी से अपना फोन निकालता है और कुछ ऑर्डर कर देता है। लड़की हैरान होकर देखती रह जाती है कि अब ये क्या करने वाला है। थोड़ी देर बाद दोनों दौड़कर एक टेबल पर पहुंचते हैं। लड़का पार्सल खोलता है, एक कटोरी में पानी डालता है और फिर पैकेट फाड़कर उसमें कुछ डाल देता है। लड़की हैरानी से देख रही होती है कि आखिर ये सब क्या हो रहा है, लेकिन अब जो हुआ उसे देखने से पहले जो अपनी गर्लफ्रेंड से ज्यादा अपनी माँ से प्यार करते हैं वो इस वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब का बटन दबा दें और कमेंट में आई लव माँ लिख दें। और आखिर में तो लड़का जेली कैंडी बनाकर लड़की को देती तो लड़की मजे से खाती और खुश हो जाती है। मतलब कमाल भाई।